चैनल शेफ यास्मीन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल खैरियत से हैं। और आज आपके साथ जो है ना बहुत ही मजे की रेसिपी लेके आए हैं। एक हर्बल टी की रेसिपी शेयर करेंगे जो बहुत ही फायदेमंद है और हर इंसान की जरूरत की है। जैसे कि सर्दियों का सीजन आ रहा है और फ्लू, खांसी, ये सब कुछ हम लोगों का साथ साथ जिंदगी का एक हिस्सा है। उसके लिए ये बेस्ट रेसिपी है कि खांसी से, फ्लू से, गले खराब से कैसे बचा जाए। बहुत ही मज़े की ये टी बनती है, बच्चे बड़े सब। ये हर्बल टी बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 अदद सब्ज़ इलायचियाँ, 2 अदद अंजीर हैं ड्राई हमारे पास, 2 अदद लौंग हैं, 1 टीस्पून सौंफ है हमारे पास, 1 दालचीनी का टुकड़ा है छोटा सा, और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा है, और 4 पत्तियां हमारे पास है। यहाँ पर हमारे पास 1 लीटर पानी है। इसमें ये तमाम अज्जा हम शामिल कर देंगे। 20 मिनट तक इसे बॉईल करेंगे। उसके बाद जी हमारी मज़े की टी तैयार है। अल्हम्दुलिल्लाह 20 मिनट के बाद जो है हमारी टी तैयार हो चुकी है। बहुत ही खुश जायका है ये, बहुत जबरदस्त रेसिपी है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। लास्ट ईयर ना मैंने अपना 16 kg जो है ना वजन कम किया है इस टी के इस्तेमाल से। ये इतनी जबरदस्त टी है कि जिन लोगों को नींद ना आती हो वो रात में सोने से पहले नींद आती है रात को, कि यकीन जाने अगले दिन वो बंदा खुद नहीं उठने लगा, दूसरे बंदे आके उठाएंगे, उठ जाओ। इतनी मजे की नींद और पुरसकून नींद आती है इस टी के साथ ना। आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक अच्छी सी नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।